अगर तुम तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ सकते ना, तो उस टाइम सिर्फ थोड़ी देर के लिए उठ जाया करो और पढ़ा करो ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लाहुल मुल्कु व लाहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन कदीर। क्योंकि वो वक्त बहुत अजीम होता है, सहर का वक्त। और एक बात बताऊं, खुदा ना किसी चीज़ को भी नहीं छोड़ता। ये बात हमेशा याद रखना। खुदा के यहाँ जो गिव एंड टेक का मामला है ना, वो बहुत फास्ट है। आप तहज्जुद पढ़ना शुरू करो, फिर देखो आपकी ज़िंदगी कैसे बदलती है। एक रवायत में आता है कि अगर आप दुनिया चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, दीन चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो, आखिरत चाहते हो तो तहज्जुद पढ़ा करो। हदीस कुदसी है, परवरदिगार आलम फरमाता है कि ए मलाइका, जब मेरा बंदा रात की नींद की हालत में मेरे लिए खड़ा होता है और उसकी ठोरी उसके सीने से टकराती है, गवाह रहना मैंने उसे वो सब दे दिया जो वो चाहता है। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको तहज्जुद की नमाज पढ़ने की